बच्चे को बार बार खांसी आ रही है। ये 5 घरेलू उपाय बिल्कुल सेफ हैं। पहला, गुनगुना पानी थोड़ा थोड़ा देते रहें। दूसरा, 1 चम्मच शहद में अदरक का रस सिर्फ 1 साल से बड़े बच्चों को दें। तीसरा, तुलसी और अदरक का काढ़ा, बस 1-2 चम्मच काफी है। चौथा, हल्की भाप, नाक खुलती है, सांस में आराम मिलता है। पांचवा, सरसों तेल की छाती पर मालिश, अगर 2-3 दिन में आराम न मिले तो डॉक्टर को जरूर दिखाएं।